नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम आशीष शुक्ला है और मैं आप सभी के सामने फिर आ गया हूँ एक नई वीडियो के साथ। ये एक केंट का आरओ है जो कि मैं ओपन कर रहा हूँ और इसमें एक डिफरेंट तरीके का इशू है और आप देखेंगे किस तरीके की इशू इसमें फाउंड हो रहा है। एक्चुअली जब मैं इस आरओ को चालू कर रहा था एक बीप साउंड एक सुनाई देगा और इस बीप साउंड की वजह से आरओ पूरे तरीके से स्टॉप हो जाएगा। ना इससे पानी निकलेगा, ना इसका मोटर चलेगा और ना कोई इसमें एक्टिविटी होगी। केवल और केवल बीप साउंड सुनाई देगा और ये बीप साउंड कुछ और नहीं, बीप साउंड का मतलब है आपका फ़िल्टर ख़राब हो चुका है और फ़िल्टर शुड बी रिप्लेस। फ़िल्टर रिप्लेस होना चाहिए। जो अंदर फ़िल्टर्स लगे होते हैं, सेडिमेंट है, कार्बन है, इसकी जो मेम्ब्रेन है, यूएफ है, कई सारी चीज़ें होती हैं। तो ये फ़िल्टर चेंज अलार्म है एक्चुअली और ये फ़िल्टर चेंज होना चाहिए। और सबसे पहले हम आरओ के सारे फ़िल्टर्स चेंज करते हैं। ये केंट का आरओ है और केंट के ही फ़िल्टर इसमें लगाना उचित रहता है। फ़िल्टर सारे चेंज करने के बाद इसमें एक रीसेट की बटन होती है। आप मेरी फिंगर को देख रहे होंगे, एक रीसेट की बटन होती है टॉप पे और मैं उसे कंटिन्यू प्रेस करता हूँ 1 मिनट 2 मिनट के लिए और प्रेस करने के बाद इसका बीप साउंड बंद हो जाता है और कुछ ही देर बाद इसकी मोटर ऑन हो जाती है, पावर ऑन हो जाता है इसका कम्प्लीटली और इससे पानी निकलना स्टार्ट हो जाता है। जिस तरीके से आप इसमें आरओ देख सकते हैं और ये रीसेट हो चुका है। फ़िल्टर चेंज अलार्म के माध्यम से बहुत अच्छी फैसिलिटी दी गई है केंट आरओ में और इससे इसकी लाइफ काफ़ी अच्छी हो जाती है। पावर ऑन ऑफ करके आप 2-3 बार ज़रूर चेक कर लें कि जो आपने आरओ को रीसेट किया है वो सही तरीके से वर्क कर रहा है कि नहीं कर रहा है। अदरवाइज़ ये प्रॉब्लम आपको बार बार फेस करनी पड़ेगी। थैंक्स फॉर वॉचिंग। चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। थैंक यू, थैंक्स अगेन।